अस्सलाम वालेकुम नाजरीन मैं सैयदा ज़ाहिरा आबिदी आपकी मेज़बान आज आपकी खिदमत में एक अनोखा सा उन्वान लाई हूँ चाय की प्याली में तख्त बिल्क़ीस का सफ़र शुरू करती हूं बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बे शराली सदरी व यस्सिरली अमरी वाहलुल उक़दतु मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीमा वाल इब्राहिम हमीद व मजीद अल्बारक मोहम्मद वाल मोहम्मदन कम्बारक तला इब्राहिम वालब्राहिम इन कमीद मजीद बसा अवकात इतने अनोखे वाक़ात हमारी ज़िंदगी में पेश आते हैं कि हम बेअ्तिया सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि क्या आज के ज़माने में भी ऐसा हो सकता है लेकिन ऐसा हो सकता है हर ज़माने में हो सकता है अल्लाह की कुदरत अगर चाहे तो तो देखिए ये वाक़ है इंग्लिस्तान के शाही ख़ानदान में एक बच्चे का उस बच्चे ने जन्म लिया तो उसका नाम उसके वालदे ने लेनाड रखा उस बच्चे के अतराफ अतराफानब में मुसलमान ख़ानदानों की कसरत थी चुनाच बचपन में ही ये मुसलमान घरों से घरों के बच्चों से मुतासर होना शुरू हो गया यहाँ तक कि नौजवानी आ गई नौजवानी में इसने मज़हब तब्दील किया यानी ये क्रिश्चियन से मुसलमान हो गया और इसके साथ इसने क़ुरान पाक का मतालिब का उमीक मताल शुरू किया जब यह मताल करते हुए हज़रत सलमान के किस्से की तरफ़ आया जिसमें तहरीर है कि हज़रत समान के, के वज़ी अजम ने जो उनके खालजात भाई भी थे उन्होंने कहा कि मैं पलक झपकने से पहले आपके दरबार में तख्त बिल्क़ को हाजिर कर सकता हूँ इसने तख्त बिल्क़ की लंबाई, चौड़ाई ऊंचाई सब को अपने दिमाग में बिठाया हुआ था पढ़ते ही बिठा लिया था कि वो कितना वसी था अरीज था ऊंचाई थी अब इसने सोचा और तख्त बिल्किस आ गया जैसा कि क़ुरान पाक में तहरीर है कि आ गया इसने सोचा कि तख्ते बिल्किस को इतने कम वक्त में दरबार सलाम में मंगाने के लिए कौन सा फ़ार्मूला इस्तेमाल हुआ कोई इसके सवाल का जवाब शाफ़ी जवाब नहीं दे सका बेशुमार वहाँ के वामा से मिलाइए इंग्लिस्तान के मुसलमान से वो इसको शाफ़ी जवाब नहीं दे सके तो एक आलिम ने कहा कि तुम ऐसा करो पाकिस्तान चले जाओ वहाँ तुम्हें इसका जवाब मिल जाएगा ये पाकिस्तान आ गया यहाँ पर ये इसके मेज़बानों ने इसकी बड़ी मुदारात की जगह जगह तारीख़ी जगह ले जगह ले गए दिखाने के लिए आपको तो मालूम है लाहौर कितनी तारीख़ी जगहों का शहर है एक दिन इसके मेज़बान की गाड़ी दाता दरबार के सामने से गुज़री वहाँ से गुज़रते हुए इसको अपनी गाड़ी के अंदर एक अलग से खुशबू महसूस हुई इसने अपने मेज़बान से कहा गाड़ी रोको और मुझे बताओ कि यह हजूम कैसा है मेज़बान ने बताया यहाँ अल्लाह के एक वली रहते हैं सोए हुए हैं उनके उनका यहाँ पे मज़ार है और सारी दुनिया से यहाँ लोग आते हैं तो ये वो जगह है उसने कहा गाड़ी रोको मैं उतरूँगा मेज़बान ने गाड़ी रोक ली ये दाता दरबार के अंदर गया ये घूम फिर रहा था बड़े इश्तिया से सामने से इसे बुजुर्ग नज़र आए बुज़ुर्ग के हाथ में एक हाथ में चाय की प्याली थी दूसरे हाथ में केतली थी गर्म चाय की उन्होंने बड़े इश्तियाक से पूछा लेनार्ड से कि क्या तुम चाय पियोगे इसने उसी इश्तियाक से जवाब दिया ज़रूर पियूंगा बुजुर्ग ने चाय की प्याली में चाय ली और इसको पेश की चाय की प्याली हाथ में लेते ही ये गश खा के गिर गया जब होश आया मेज़बान तो बड़े परेशान थे जब इसे होश आया कुछ देर के बाद और मेज़बान ने कहा कि ऐसा क्या पेश आया कि तुम बेहोश हो के गिर गए तो इसने कहा कि देखो इंग्लिस्तान में जो मेरा घर है उसमें मेरा कमरा है उस कमरे में मेरा अपना ख़ास कप था है चाय पीने वाला और जब मैंने इनसे चाय मांगी तो मेरे उसी कप में जो हज़ारों मील दूर है मेरे यहाँ से पाकिस्तान से उसी कप में मुझे चाय पेश की गई और मैं खुदा की कुदरत का करशमा देख कर बेहोश हो गया वो सवाल कि तख्ते बिल्किस कैसे पलक झपकते भी आया मुझे यहाँ आके मिल गया ज़रा सोचो मेरा घर हज़ारों मील दूर है वहाँ से चाय का कप कैसे सफ़र करके आया इस बात पे गौर करो तो तुम्हें ख़ुद भी जवाब मिल जाएगा कि तख्त बिल्की कैसे लम्हों के सफ़र लम्हे के सफ़र में दरबार सलेमान में आया उसके बाद जो अब फ़ारूक अहमद इंग्लिस्तानी लेनार्ड इंग्लिस्तानी बन गया था इसने इसनेार्ड हटाया नहीं अपने पास से ना ही इंग्लिस्तान का लहाका हटाया बल्कि अपना नाम मुसलमान होने के बाद फ़ारूक अहमद लिनार्ड इंग्लिस्तानी लिखा फिर इसने मजार के से वापस जाने का इरादा तर्क कर दिया और ये मजार के ही का मुजाविर बन के रहने लगा यहीं पर उस रहते सहते फिर उसका इंतकाल हुआ और उसका मज़ार जो है उसकी कब्र जो है वो दाता दरबार के तहखाने में मौजूद है और मरहूमिन के साथ जिसके ऊपर लिखा हुआ, हुआ है फ़ारूक अहमद इंग्लिस लेनार्ड इंग्लिस्तानी अगर अब ये तो हो गई फ़ारूक अहमद लेनार्ड की कहानी लेकिन अगर हम अल्लाह ताला से किसी भी चीज़ के लिए रुजू करें यह लम्हे फिक्रिया है कि तख्त सुलेमान किस तरह से आया होगा हमें भी चाहिए कि हम कुरान पाक के हर फर्फ का मताल करें गहराई में इस इस मताले से दमाग के बहुत सारी परतें खुलती चली जाती हैं और हमारे ऊपर एक अजीब अलग दुनिया आश्कार हो जाती है मुझे इस किस्से ने बहुत मुतासर किया इसलिए मैंने आपके साथ शेयर किया उम्मीद है पसंद आया होगा रुहानियत का यह सफ़र यह असल में रुहानियत का सफ़र था ख़ुदा के साथ रुहानियत का सफ़र में निकला था वो जिसका जवाब उसे मिल गया इसके साथ मैं अपनी पोस्ट तमाम करती हूँ इन दुआओं के साथ के परवरदिगार आलम आप सबके घरों में सुकून और इतमीन की हवाएं भेजे, हमारे पाकिस्तान में ये जो गर्म हवाओं का मौसम है ये जल्दी टल जाए बगैर किसी नुकसान के बग़ैर किसी परेशानी के बार पूरी दुनिया में मुसलमानों को सुरखरू कर दे और बिलखसूस पाकिस्तानी लोगों को सुरखरू कर दे और बार ये जो क़ुरान की बेहरमती पर हम मुसलमानों को बेचैन किया जाता है उनको नेक तोफ़ी दे दे बार कि वो हमको मुसलमानों को किसी भी लिहाज से बेचैन ना करें और मेरी दुआ है कि परवरदिगार आलम आपको जिन घरों में औलाद नहीं है और वो चाहते हैं उनको औलाद अता फ़रमाए जिनको औलाद नरीना की ख्वाहिश है उनको औलाद नरीना अता फ़रमाए जिनको बेटियों की ख्वाहिश है उनके घर में रहमत की हवाएं भेजे आमीन सुमा आमीन इलाही आमीन और <coughs> सॉरी और जिन बच्चों ने इम्तहान दिए हैं बार उनको कामयाबी से हमकिनार कर बेहतरीन कामयाबी से जिन बच्चे बच्चियों की शादियाँ होनी हैं उनको बेहतरीन बर बेहतरीन घर बेहतरीन शर्क हयात अता फ़रमाए हर खलाल की रोज़ी कमाने की तोफ़ी अत फ़रमाए व आखिर दावाना अल्हदल्ह रबालमीन वसलासलाम खैरसलिन वाले तयबीन ताहरीन अपनी मेज़बान को इजाज़त दीजिए खुदा हाफ फैमान अल्ला